नेपाल के पाल्पा जिले में तानसेन के पास स्थित है भैरव स्थान मंदिर। एक ऐसा रहस्यमयी और ऐतिहासिक स्थान जहां आज भी भैरव की शक्ति महसूस की जाती है। कहा जाता है कि सेन वंश के राजा मुकुंद सेन काठमांडू से भैरव की पवित्र मूर्ति यहां लेकर आए थे और इसी स्थान पर उसकी स्थापना की। तभी से यह मंदिर आस्था और तंत्र साधन का प्रमुख केंद्र बन गया। यहाँ दो रूपों में भैरव की पूजा होती है, बटुक भैरव और काल भैरव। मान्यता है कि काल भैरव की शक्ति इतनी प्रचंड है कि सामान्य भक्त सीधे उनके दर्शन नहीं कर पाते, इसलिए प्रमुख पूजा बटुक भैरव की होती है। लेकिन इस मंदिर का सबसे बड़ा पहचान यहाँ स्थापित विश्व का सबसे विशाल त्रिशूल है। भक्त अपनी मनोकामना पूरी होने पर इस त्रिशूल को अर्पित करते हैं। भैरव स्थान सिर्फ एक मंदिर नहीं, यहाँ विश्वास, शक्ति और रहस्य का संगम है, जहाँ हर घंटी की आवाज़ शिव और भैरव की उपस्थिति का एहसास कराती है। जय भैरवनाथ।